हेलो पेरेंट्स, विंटर सीज़न स्टार्ट हो गया है और विंटर सीज़न में काफ़ी सारे बच्चों को सर्दी खांसी होता है। और जब भी बच्चों को सर्दी खांसी होता है तो कई बार मेरे पास पेशेंट्स आते हैं और कहते हैं कि साहब मुझे पाउडर वाली दवाई या तो एंटीबायोटिक लिख दो। पेरेंट्स, एक बात समझना बहुत ही ज़रूरी है कि हर सर्दी खांसी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होता है और नॉर्मल सर्दी ज़ुकाम खांसी मोस्टली वायरल होते हैं और इसके लिए हमें एंटीबायोटिक की दवाई देना ज़रूरी नहीं है। तो कभी भी आपको डॉक्टर की सलाह के बगैर बच्चों को एंटीबायोटिक की दवाई नहीं देनी चाहिए।